सलमान खान किस फिल्म मेकर से हुए नाराज। करण जौहर को क्यों देनी पड़ी ऋतिक को सफाई। टाइगर को क्यों आया अपने ही सिक्योरिटी गार्ड्स पर गुस्सा। कंगना के साथ काम करने के लिए राजकुमार राव ने रखी कौन सी शर्त। हेलो हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स 2018 में बी टाउन के सितारों ने लगाए चार चांद। हेलो हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स 2018 रहा स्टार स्टडेड। इस अवार्ड्स फंक्शन के रेड कार्पेट पर बी टाउन के हर बड़े सितारे ने की शिरकत और लगाए चार चांद। इस इवेंट पर हुआ और भी बहुत कुछ खास। हियर आर द हाइलाइट्स ऑफ हेलो हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स 2018। बॉलीवुड के सबसे बड़े स्टार्स नजर आए हेलो हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स 2018 के रेड कार्पेट पर। चाहे करण हो या रणबीर या फिर सिद्धार्थ या दीपिका, यहाँ अपने रेड कार्पेट लुक से इन स्टार्स ने सबको किया क्लीन बोल्ड। इस खास नाइट को प्लैनेट बॉलीवुड ने किया है अपने कैमरे में कैप्चर और चलिए दिखाते हैं इस ग्रैंड अवार्ड नाइट की एक्सक्लूसिव कवरेज। हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स 2018 के रेड कार्पेट पर हमें नजर आए रणवीर सिंह, दीपिका पादुकोण, करण जौहर, रेखा, सिद्धार्थ मल्होत्रा, शाहरुख खान विद वाइफ गौरी खान, कृति सैनन, राजकुमार राव, यूलिया वांथू, इसाबेल कैफ और पूजा हेगड़े जैसे सेलेब्स। यहाँ प्लैनेट बॉलीवुड से एक्सक्लूसिव इंटरेक्शन में इन स्टार्स ने बताया कि उनकी हॉल ऑफ फेम में टॉप 3 स्टार्स कौन होंगे और यहाँ सेलेब्स ने दिए इंटरेस्टिंग रिएक्शंस। But if I was the one hall of fame, I would be there in different versions. See, we are actors. We have to be very, very. Vanity is in our blood. I don't know about narcissism, but vanity should be there. So I think it'll just be pictures of me, my hall of fame. I think there'll be a like एक मैडम टू सॉर्ट्स का है तो वैसा एक मेरा भी होना चाहिए। Yeah, of course, Mr. Bachchan, शाहरुख खान एंड माधुरी दीक्षित। If I had to make my own hall of fame and add 3 people, I think as bizarre as this sounds, my ex boyfriend, because of whom I became an actor. Really? Because if I wasn't running away from him, I would never become an actor. I think the second person who I would like to add and I cannot name, I think a person who told me you don't have the face to be an actor. You look nice, but you don't have the X factor. So I'm like, third person I'd like to add is Ratna Sinha, who is the director of Shaadi Mein Zaroor Aana, because she made me believe in myself again. Yeah. She made me believe that I'm made to be an actor. There would be Daniel Day-Lewis. Now that he's retired, I think he can just come and chill there. And then there's Meryl Streep. I love her immensely. I just want her to be with me. And then the person, I think we all miss her a lot, but Shree Ma'am. Well, undoubtedly Mr. Bachchan to begin with. I think he's the most stylish man that exists on planet Earth. I think he can pull off anything with so much panache and so much style and absolutely like the glamour that the movies and the cinema that we're in deserve. Followed by Sonam Kapoor, who I think is iconic and has set the fashion ball rolling, literally. I think everything that we do on red carpets is all thanks to Sonam. And definitely I think when it comes to crazy fashion and completely amazingly out there and yet beautifully experimental fashion, I would say Ranveer Singh. Hello Hall of Fame Awards 2018 ke red carpet par celebs nazar aaye full on fun aur masti ke mood mein. Aur yahan Ranveer Singh ne Planet Bollywood se interact karte hue candid jawab diya. Hello. But entertainer of the year, rightly so yaar, you killed it. I mean, that's a heavy one, huh? Entertainer of the year, that's incredible. I love that title only. Yeah. Entertainer of the year, na? So like I always look upon myself as an entertainer. I believe my calling is to entertain people. So to get this, to be conferred with this title is pretty incredible. But you know what you've done, and you've taken a little bit of my heart more by wearing that green skirt. Like, it was so cute.
What did you do? It's Zoya's idea, babe. See, it was Women's Day, so she said the entire crew must wear skirts. So all the guys were wearing skirts, all the girls were wearing skirts. It was good, yeah. Nice to commemorate Women's Day in such a cool, unique way. Nice idea. Zoya's nice idea. Zoya's nice ideas. Deepika Padukone bhi yahan nazar aayi kafi acche mood mein aur unhone Ranveer Singh ke performance ki khoob tareef ki. Entertainer of the year, so well deserved, Deepika. Are you a little excited, of course? Yes, I'm excited. I'm very, very excited. I think that I think it is a product of what my fans enable me to do, yeah. And it's been I think the last couple of years have been very, very exciting, just in terms of the work I've been able to do, and so I think any kind of validation is always welcome. Absolutely, and let me tell you, I always spoke to Ranveer, he was so excited. And the two of you getting it together, it makes it so extra special because of the year that you've been through, isn't it? I think it's been very, very exciting. Is he winning an award as well? Yes. Okay, great. He deserves every bit of it, you know. And I think, like I said earlier, I think that he's on his way to superstardom. And I feel so happy to be a part of that journey because we've worked now in 3 films over the last 5 years, and you know, I can see his growth, and I can see him, I can see it happening in front of me, so I feel extremely proud. Aur ab baat Hello Hall of Fame Awards 2018 ke winners ki. To is saal Entertainer of the Year male and female ka award jeeta Deepika aur Ranveer ki jodi ne. Wahi Rekha ji ko mila Cinematic Icon of the Year ka award. यहाँ शाहिद कपूर को क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया। हेलो हॉल ऑफ फेम अवार्ड्स 2018 की शाम को सेलेब्स ने किया फुल ऑन एंजॉय और ये ग्रैंड शाम रही सुपर हिट। ब्यूरो रिपोर्ट जूम मुंबई। दबंग सलमान खान के गुस्से से तो हर कोई वाकिफ है। सलमान को आ गया है एक फिल्म मेकर पर गुस्सा। क्या है सलमान की इस नाराजगी की वजह? सलमान से लिया एक कपूर ने पंगा। सलमान की फिल्म के टाइटल को एकता ने किया यूज। प्लैनेट बॉलीवुड को सोर्सेस से खबर मिली है कि एकता कपूर ने जैसे ही राजकुमार राव और कंगना स्टारर फिल्म मेंटल की अनाउंसमेंट की, सलमान खान हो गए नाराज। चलिए आपको बताते हैं पूरा माजरा क्या है। दरअसल सलमान खान ने मेंटल टाइटल को काफी पहले से रजिस्टर करवा रखा है और अपनी फिल्म ट्यूबलाइट के लिए पहले से ही ये नाम फाइनल करवाने वाले थे, लेकिन बाद में अपने डैड के सजेशन पर उन्होंने ऐसा नहीं किया। लेकिन सलमान को ये टाइटल इतना पसंद था कि उन्होंने अपनी एक दूसरी फिल्म के लिए ये टाइटल सेव कर रखा था। पर रिसेंटली एकता कपूर को कंगना और राजकुमार राव स्टारर अपनी फिल्म के लिए इस टाइटल की जरूरत पड़ी। ऐसे में पहले तो उन्होंने सलमान की टीम से इस बारे में बात की, लेकिन जब एकता को इस फिल्म का टाइटल नहीं मिला, उन्होंने इस टाइटल के वर्ड्स को इधर उधर करके अपनी फिल्म के लिए इस्तेमाल करने का फैसला कर लिया। अब सलमान खान चाहकर भी इस टाइटल को अपनी नेक्स्ट फिल्म के लिए यूज नहीं कर सकते। आखिर सेम नेम से दूसरी फिल्म रिलीज करना कौन चाहेगा? मतलब साफ है, एकता कपूर ने डायरेक्टली ले लिया है सलमान खान से पंगा। अब सलमान खान किस तरह रिएक्ट करेंगे, ये तो वक्त ही बताएगा। ब्यूरो रिपोर्ट जूम मुंबई। कंगना रनौत और ऋतिक रोशन की कंट्रोवर्सी ने पिछले कुछ वक्त में काफी सुर्खियां बनाई थी। कंगना और ऋतिक की कंट्रोवर्सी के बारे में जानते हुए भी करण जौहर ने कर दी ऐसी हरकत जिसके बाद अब उन्हें ऋतिक को देनी पड़ रही है सफाई। क्या है ये पूरी कहानी, आइए देखते हैं। किस बॉलीवुड सेलिब्रिटी के साथ दोस्ती खराब नहीं करना चाहते करण जौहर? अपने किस सेलिब्रिटी फ्रेंड को करण ने किया कॉल और कर दी दूर सारी गलतफहमी? करण जौहर शेयर करते हैं ग्रेट कैमराडरी विद मोस्ट टिंसल विल सेलेब्स और इन्हीं में से एक हैं ऋतिक रोशन, जिनके साथ करण ने दी है अग्निपथ और कभी खुशी कभी गम जैसी सक्सेसफुल फिल्म्स। पर सोर्सेस की माने तो पिछले दिनों करण की एक हरकत की वजह से दोनों की दोस्ती टूटते टूटते बची, और ये माजरा कंगना रनौत से जुड़ा है।
जहां करण और कंगना की नेपोटिज्म डिबेट और इससे जुड़ी कंट्रोवर्सी अभी भी पूरी तरह खत्म नहीं हुई है, वहीं ऋतिक और कंगना के अलेजेड रिलेशनशिप और दोनों की लीगल बैटल से भी हर कोई है वाकिफ। और इस इंसिडेंट के बाद बॉलीवुड सेलेब्स के कंगना को बॉयकॉट करने की भी न्यूज सामने आई थी, लेकिन फिर करण ने अपने रियलिटी शो में कंगना का किया जबरदस्त स्वागत और अपेरेंटली ऋतिक को नहीं आई ये बात पसंद। सोर्सेस की माने तो जैसे ही करण को इसका एहसास हुआ, करण ने इमीडिएटली इस बारे में ऋतिक से बात की, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि शो में उनकी और कंगना की बॉन्डिंग का गलत मतलब निकाला जाए। रिपोर्टेडली करण ने ऋतिक को समझाया दैट इट वाज प्योरली फॉर प्रोफेशनल रीजंस दैट ही बॉन्डेड विद कंगना ऑन द सेट्स। अब ऋतिक करण की बात में आए हैं या अपनी बात पर यकीन दिलाने के लिए करण को करने होंगे थोड़े और एफर्ट्स, ये कुछ दिनों में हो जाएगा खुद ब खुद क्लियर। फॉर संदेश अगाटे, जूम मुंबई। हमेशा कूल रहने वाले टाइगर श्रॉफ को आ गया है गुस्सा। टाइगर का ये गुस्सा उनकी ही सिक्योरिटी गार्ड्स पर फूटा और इसकी वजह बनी उनकी रूमर गर्लफ्रेंड दिशा। आखिर क्यों हुए टाइगर एंग्री? लेट्स चेक इट आउट। टाइगर श्रॉफ दिशा पाटनी के लिए हुए पजेसिव। दिशा की वजह से आया टाइगर को गुस्सा। टाइगर ने उतारा अपने ही सिक्योरिटी गार्ड्स पर गुस्सा। आखिर क्यों अपने ही बॉडीगार्ड्स पर हुए टाइगर आग बबूला? बी टाउन के रूमर्ड लव बर्ड्स टाइगर श्रॉफ और दिशा अक्सर अपनी लव लाइफ की वजह से रहते हैं सुर्खियों में। टाइगर दिशा को अक्सर पापराजी एक साथ स्पॉट करके उनकी पिक्चर्स क्लिक करते रहते हैं, जिसके बाद इन दोनों की फोटोज हो जाती है वायरल। अपेरेंटली यही बात अब टाइगर को पसंद नहीं आ रही है। According to our exclusive sources, recently Bandra के एक जिम में टाइगर श्रॉफ और दिशा साथ में पहुंचे। बताया जा रहा है कि पापराजी बाहर नहीं बल्कि जिम के अंदर टाइगर दिशा की फोटोज क्लिक करने के लिए आ गए। सोर्सेज के अकॉर्डिंग जिम के ऊपर सेम टाइम पर एक इवेंट भी चल रहा था, जिसकी वजह से पापराजी को अंदर आने के लिए सिक्योरिटी ने मना नहीं किया और यही वजह बनी टाइगर के गुस्सा होने की। सोर्सेस के अकॉर्डिंग पापराजी जिम के अंदर टाइगर दिशा की फोटोज खींचने लगे, जिसके बाद टाइगर हो गए गुस्सा और उन्होंने अपनी सिक्योरिटी और जिम के स्टाफ पर खूब चिल्लाया। सोर्सेस के अकॉर्डिंग टाइगर कुछ ज्यादा ही एंग्री मूड में नजर आए, जबकि टाइगर दिशा की फोटोज तो पापराजी अक्सर क्लिक करते ही रहते हैं। टाइगर का ये एटीट्यूड उनके सिक्योरिटी और जिम के स्टाफ के समझ से बाहर था। लगता है टाइगर दिशा को लेकर कुछ ज्यादा ही पजेसिव होने लगे हैं, तभी तो नहीं चाहते कि उनकी फोटोज आए बाहर। फजोती सिंह, जूम मुंबई। क्वीन के बाद राजकुमार राव कंगना के साथ मेंटल है क्या में एक बार फिर से काम करने जा रहे हैं। राजकुमार राव ने फिल्म के लिए हामी तो भर दी है, लेकिन इसके लिए उन्होंने रख दी है फिल्म के मेकर्स के सामने एक बड़ी डिमांड। आखिर क्या थी राजकुमार की ये डिमांड? राजकुमार राव ने कंगना रनौत के साथ काम करने के लिए रखी एक बड़ी शर्त। राजकुमार ने रख दी मेंटल है क्या के मेकर्स के सामने एक बड़ी डिमांड। क्या है राजकुमार की ये शर्त? फिल्म क्वीन के बाद एक बार फिर राजकुमार राव और कंगना रनौत की जोड़ी फिल्मी पर्दे पर एक बार फिर से फिल्म मेंटल है क्या के साथ दिखाई देने जा रही है, जिसके लिए इन दोनों के फैंस हैं काफी एक्साइटेड। अब जैसा कि आपको पता है कि फिल्म क्वीन में राजकुमार राव हीरो तो थे, लेकिन पूरी लाइमलाइट कंगना लूट ले गई थी। इस फिल्म ने कंगना के करियर में चार चांद लगा दिए थे और क्वीन उनके करियर की अब तक की सबसे बड़ी हिट फिल्म साबित हुई। लेकिन तब के राजकुमार राव और अभी के राजकुमार राव में काफी फर्क आ चुका है। राजकुमार राव ने अपनी कमाल की एक्टिंग से बॉलीवुड को ये बता दिया है कि वो भी किसी से कम नहीं है। अकॉर्डिंग टू आवर एक्सक्लूसिव सोर्सेज, राजकुमार राव ने मेंटल है क्या की प्रोड्यूसर एकता कपूर के सामने बड़ी डिमांड रख दी थी, जिसके पूरा होने पर ही उन्होंने कंगना के ऑपोजिट फिल्म मेंटल है क्या साइन की। सोर्सेस की माने तो राजकुमार को ये डर था कि कहीं एक बार फिर कंगना उन्हें इस फिल्म में ओवर शैडो ना कर दें, यहाँ तक कि प्रमोशंस में अपने बेबाक बयानों से कंगना राजकुमार को पीछे ना छोड़ दें।
अपेरेंटली राजकुमार ने एकता से इस बारे में पहले ही बात कर ली और जब उन्हें पूरा भरोसा मिल गया कि फिल्म और प्रमोशंस में उन्हें बराबर रोल मिलेगा तभी उन्होंने साइन की ये फिल्म। वेल, राजकुमार के करियर ग्रोथ को देखते हुए नहीं लगता कि अब उनकी शर्तों को कोई भी फिल्म मेकर मानने से इनकार कर देगा। फिलहाल तो कंगना और राजकुमार जैसे शानदार एक्टर से सजी फिल्म मेंटल है क्या कि रिलीज होने का फैंस इंतजार कर रहे हैं। ज्योति सिंह, जूम, मुंबई। बिग बी सोशल मीडिया पर रहते हैं फुली एक्टिव और उनकी सोशल मीडिया पर है इनक्रेडिबल फैन फॉलोइंग। लेकिन अब बिग बी को उनके एक ट्वीट की वजह से किया जा रहा है जमकर ट्रोल। क्यों किया जा रहा है मिस्टर बच्चन को ट्रोल? लेट्स फाइंड दैट आउट हियर। बिग बी को सोशल मीडिया पर किया गया ट्रोल। ऐश्वर्या राय बच्चन का नाम एक ट्वीट में मेंशन ना करने की वजह से बिग बी आए ट्विटर आर्टी के निशाने पर। दरअसल वुमेन्स डे पर बिग बी ने किया एक ट्वीट जिसमें उन्होंने अपनी ग्रैंड डॉटर्स आराध्या, नव्या नवेली, डॉटर श्वेता नंदा और वाइफ जया बच्चन की पिक्चर की शेयर, लेकिन ऐश्वर्या राय बच्चन की पिक नहीं लगाई। फिर क्या था, सोशल मीडिया पर हंगामा मच गया और हर कोई बिग बी से सवाल करने लगा, आखिर उनके ट्वीट में ऐश्वर्या का नाम क्यों नहीं। एक सोशल मीडिया यूजर ने लिखा, डिसअपॉइंटेड एज देयर इज नो मेंशन ऑफ बॉलीवुड्स फर्स्ट इंटरनेशनल सेलिब्रिटी ऐश्वर्या राय बच्चन, अ सेल्फ मेड टैलेंटेड सक्सेसफुल मदर, डॉटर, सिस्टर, वाइफ एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली अ वुमन, माई ऑल टाइम फेवरेट एक्ट्रेस इन द वर्ल्ड, बच्चन सर गिव माई रिगार्ड्स टू जूनियर बच्चन। वहीं एक यूजर ने तो बच्चन फैमिली की प्रॉब्लम्स की बात तक कर दी, दिस इज नॉट फेयर, नॉट मेंशनिंग ऐश्वर्या राय, दिस डजंट सूट द लेजेंडरी पोजीशन दैट यू होल्ड सर, बीट एनी पर्सनल फैमिली इश्यूज, यू शुडंट हैव डन दिस ऑन अ पब्लिक प्लेटफॉर्म एंड दैट टू ऑन वुमेन्स डे एट जूनियर बच्चन। साफ है बिग बी से किए गए कई सवाल लेकिन उन्होंने नहीं दिया इन सवालों का जवाब और अभी इसे लेकर हो रही हैं बातें। अब देखना होगा इस मामले में बिग बी क्या कहते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, जूम, मुंबई। प्लैनेट बॉलीवुड में फिलहाल वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन आप कहीं मत जाइए क्योंकि ब्रेक के बाद भी बाकी है बहुत कुछ खास, सो स्टे विद अस। साउथ सुपरस्टार प्रभास बाहुबली के बाद ना सिर्फ इंडिया बल्कि ग्लोबली पहचाने जाने लगे हैं। प्रभास की जबरदस्त फैन फॉलोइंग को देखते हुए उन्हें साइन करने के लिए बी टाउन के सभी बड़े प्रोडक्शन हाउसेस और फिल्म मेकर्स तैयार बैठे हैं, लेकिन प्रभास है कि अपने पत्ते खोलने को तैयार ही नहीं है। बाहुबली प्रभास के बॉलीवुड के फैंस के लिए है एक बुरी खबर। प्रभास को नहीं करनी है हिंदी फिल्म्स। आखिर क्या है प्रभास के इस इनकार की वजह? बाहुबली के सुपरहिट होने के बाद प्रभास का न सिर्फ साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बल्कि बॉलीवुड में भी जलवा कायम हो गया है। प्रभास के फैंस की गिनती लगातार बढ़ती जा रही है। इस बात को देखते हुए साउथ से लेकर बॉलीवुड का हर बड़ा फिल्म मेकर प्रभास को अपनी फिल्म के लिए साइन करना चाहता है। व्यूअर्स में प्रभास के क्रेज को देखते हुए बॉलीवुड के लगभग सभी बड़े फिल्म मेकर्स और प्रोडक्शन हाउसेज उनके साथ फिल्म करना चाहते हैं, लेकिन प्रभास हैं कि फिल्म करने से कर रहे हैं इनकार। अकॉर्डिंग टू आवर एक्सक्लूसिव सोर्सेज, प्रभास को बॉलीवुड के टॉप प्रोडक्शन हाउसेज ने अप्रोच किया लेकिन अभी तक उन्हें कोई स्क्रिप्ट पसंद नहीं आ रही है। बताया जा रहा है कि कई स्क्रिप्ट्स को उन्होंने होल्ड पर रखा है। फिलहाल प्रभास श्रद्धा कपूर के साथ फिल्म साहो की शूटिंग में बिजी हैं, जिसका उनके फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। Well, देखना इंटरेस्टिंग होगा कि प्रभास को फाइनली बॉलीवुड की कौन सी स्क्रिप्ट पसंद आती है जिसके लिए वो भरेंगे अपनी हामी। ज्योति सिंह, जूम, मुंबई। किस फिल्म में सलमान के लिए सोनाक्षी करेंगी कैमियो? कहां दिखा अनुष्का विराट का रोमांटिक मोमेंट? ऑल दिस एंड मोर कमिंग अप इन आवर नेक्स्ट शो 30 में 30। दिस इज इट फॉर नाउ, वी विल बी बैक टुमारो विद मोर बॉलीवुड जूस एंड स्कूप्स। अंटिल देन कीप वॉचिंग जूम, टर्न ऑन।